चलो बनाते एक मस्त सी रेसिपी। प्याज टमाटर लहसुन को बारीक चॉप कर लें। फिर कॉर्न, हरी धनिया, मेयोनीज, नमक, काली मिर्च, मिक्स हर्ब, चिली फ्लेक्स डालकर मिक्स कर लें। फिर सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी कर लें। एक पर गार्लिक बटर लगा दो, एक पर टोमेटो केचप लगा दो, एक पर वेजीज की मिक्सचर लगा दो, दूसरे पर आलू की स्टफिंग लगा दो। फिर बटर लगाकर इसे क्रिस्पी होने तक टोस्ट कर लें। काटो पीटो खाओ, एंजॉय। बाय।